टायर फट गया है, गर्मी बहुत ज्यादा है, लोड ज्यादा हो तो फिर टायर फट जाता है। तो सामने अभी आए हैं यहाँ पे टायर चेंज कराने के लिए। जो भाई अपना छोटा मोटा काम करते हैं ना, उनके लिए ये जबरदस्त टायर। अभी ये टायर चेंज करेगा, सिर्फ स्टेपनी लगाएगा, 20,000 इसकी ले लेगा। तो कितनी गाड़ियां आपने वो देखें साइड पे खड़ी हैं, पीछे एक और गाड़ी आ गई है। स्टेपनीज की ये नीचे लगी हुई है। ये उतार दी है, और वो स्टेपनी, वो वाली स्टेपनी उतार दी है। ये अंदर लगाना है। हाँ सही है, ये ठीक है ना, इसको अंदर लगा। वो बाहर वाला अंदर, अंदर वाली साइड पे हमेशा मजबूत टायर लगाता है। अंदर वाली साइड पे ये लंबी स्टड, इनके बाहर फिर बाद में ये लेट आते हैं।